अब देखो सर्विस करने के बाद से प्लग वलग सब चेक करने के बाद से वॉशिंग करती, पानी मारा, पूरा प्लगों के अंदर पानी चला गया, अभी हीट होगा प्लग, मॉइस्चर पकड़ेगा, गाड़ी में फायर मारना शुरू हो जाएगी, दुर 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 दुर। तो अब क्या होगा, सर्विस से पहले वॉशिंग करते हैं तो प्लग तो बाद में खोलेंगे ही ना सर्विस के लिए, तो फिर मजा ही आ जाएगा। लेकिन अब नहीं खोलेंगे प्लग क्योंकि कर दिए, तो ये मिस्टेक है। कभी वॉशिंग करो, इंजन का वॉश करना है, ये कब करना है, सर्विस से पहले।